अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? ये कुकड़ा गिफ्ट आ मिला है, क्या संगी दिता है कुकड़े ते इस मुंह च कोई दाने आन दाना ते इलाज है भाई। थानू पता लग वने असा के चलो आप इलाज कैसू था थानू दसू चा ओ भाई। दाने मुंह दाने होवे ना रेशा होवे ना जुकाम होवे न वंदा पे होवे टैलो पिन मिलदा है टीका ओ गिनो चंगी कंपनी दा ते ओ 1 सीसी सरांजी हुंदी ओ इस्तेमाल करो। 5 सीसी छोटी पैंट होंगे ना उसकी 2 सीसी कुकड़ के मूंह दे चा 1 सीसी कुकड़ छाती लावे तो उस नाल गोली इस्तेमाल करो। गोली वो है जी अथरोसीन दी मूंह दाने होवन ता अथरोसीन दी चौथा ही हिस्सा ना वो कुकड़ा ने मूंह दो मोड़ के ते उस ना इंशाल्लाह 3 डी कुकड़ साफ थी थी। 3 डी ना रात टाइम लाओ टीका ते टीका इंशाल्लाह बड़ा असर वाला है। आप इस्तेमाल करने हैं तो सोनी तो इस्तेमाल करो तो माशाल्लाह अच्छा रिजल्ट टीके का।